आपने अब तक ऐसे पक्षियों को देखा और सुना होगा जो अपनी वॉइस और बॉडी से अनोखी पहचान बनाते हैं, बट क्या आपने कभी ऐसे पक्षी के बारे में सुना है जो जंगल में आग लगाकर शिकार करता है? दरअसल फायर हॉक्स ऐसे पक्षी होते हैं जो जंगल में आग लगाने का काम करते हैं। इन्हें जंगल में कहीं भी थोड़ी सी आग दिख जाए तो ये सूखी लकड़ियों की हेल्प से उस आग को फैला देते हैं और आग लगने से छोटे जीव अपने बिलों से बाहर निकलते हैं और ये पक्षी उनका शिकार करते हैं, क्योंकि इन पक्षियों का पसंदीदा भोजन बिल में रहने वाले छोटे कीड़े होते हैं। ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले ये पक्षी यहाँ के जंगलों में लगने वाली आग का एक प्रमुख कारण है। चौंकाने वाली बात यह है कि फायर हॉक्स के कारण हर साल ऑस्ट्रेलिया में हजारों एकड़ जंगल जलकर खाक हो जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।